अंकल आप ना एक सस्ता और बढ़िया सा अपार्टमेंट दिखा दो प्लीज। बेटा अपार्टमेंट है तुम्हारी मौसी थोड़ी ना, या तो सस्ता मिलेगा तो बढ़िया। एक उंगली पकड़ो। ये वाली। ठीक है, मार देंगे आज मनोज को। अरे क्या हमारे पैसे नहीं दे रहा है? अच्छा फिर दूसरी उंगली में क्या था? अरे उसमें तो हम और हमारी बीवी आज आइसक्रीम चूसने वाले थे। अंकल बढ़िया प्लान है, यही करो ना। अरे कैसे करे, मार रहे ना उन्हें। मनोज बीवी का ही तो नाम है। चलो आओ तुम्हें अपार्टमेंट दिखाए। ये है 500 रुपए महीना, सबसे चीप। बाथरूम तो सही लग रहा है अंकल, बाकी घर भी दिखाओ ना। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। ये किचन, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। ये बेडरूम। वाह अंकल 500 रुपए में 3 कमरे। अरे नहीं बेटा, हम इसके अगल बगल घूम रहे थे। अरे तुम्हें हॉल दिखाना तो भूल ही गए। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। ये हॉल।